देखिए अभी क्या होगा कि बड़ी गाड़ी और छोटी गाड़ी दोनों आएगी आपके सामने, तो आपको देख कर डरना नहीं कि हाँ बड़ी गाड़ी आ रही है छोटी गाड़ी आ रही है। आपको अपना सामने देखना है, आपके अपने सामने की जगह जो क्लियर रहेगा तो निकलिए, अगर नहीं क्लियर है तो स्लो स्लो चलेंगे, ठीक है। ये नहीं कि पीछे से गाड़ी आ रही है, हॉर्न दबा रही है, उसको साइड दो उसको साइड दो, माइंड में ये आते रहता है कि वो हमको ठोक देगा नहीं, वो भी नहीं ठोकता, वो आपसे साइड मांग रहा है। अगर आपके पास ऑप्शन है तो सही है। जैसे सामने हमारा बस लगा हुआ है, अभी कोई पीछे से गाड़ी आएगी तो हम तो साइड नहीं दे पाएंगे, बल्कि हमको और रोड की तरफ जाना है तो रोड की तरफ जाएंगे। चलिए वापस लेफ्ट साइड आ जाएंगे। देखिए बस निकल गया, लेफ्ट साइड आइए, स्पीड हल्का, फिर सामने आपके ट्रक लगा हुआ है, ठीक है।